तो मैं आ गई हूँ किचन और मैं आते साथ गैस ऑन कर ली हूँ, साथ में डब्बू चढ़ा दी हूँ गैस पे और इधर आगे पीछे दोनों को मैं सेक रही हूँ। मम्मी को ना बहुत ज़्यादा खांसी होता है, दवाई सब भी खाती है पर उसका खांसी ठीक ही नहीं होता है। तो अभी मैं डब्बू बहुत अच्छा से गर्म हो गया है, उसके बाद मैं इसमें 1 चम्मच घी डाल दी हूँ और घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तो फिर जाके इसमें मैं अदरक मरीच दोनों डालूँगी। दोनों को मैं अच्छे से कूट दी हूँ, छोटा-छोटा हो गया है तो मैं इसमें डालूँगी और इसको अच्छे से भूंजूँगी। अच्छे से जब लाल हो जाएगा तो उसके बाद ये मैं उतार दूँगी। तो लाल नहीं हुआ है